life, every day, late at night, not okay. Guys, हम पहुंच चुके हैं वाइनरी खरेबा। दोनों दोस्त जाते हुए तो अभी ही इज गिविंग मनी, क्योंकि अभी हम लोग दो पैकेज ले रहे हैं अंदर जाके। हम पूरा देखने वाले हैं कि वाइन को कैसे बनाया जाता है, एंड बिकॉज हियर वी हैव डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स ऑफ वाइन। और यहाँ पे देखो इस तरीके के पैकेजेस हैं, आप देख सकते हो। अगर आपको सिर्फ वाइन सिर्फ विजिट करना है तो 7 लारी इसका प्राइस है, ठीक है। अगर आप ऐसा कुछ है तो मतलब ऐसे ऐसे डिफरेंट डिफरेंट प्राइस, तो हमने ही फिर ये वाला प्राइस, हमने ये वाला पैकेज चूज़ किया है जिसमें वाइन आप टेस्ट कर सकते हो, मास्टर क्लास भी आप ले सकते हो। फिर क्योंकि हम पहले ये वाला पैकेज ले रहे थे, लेकिन इसमें क्या है ना, फिर जो ये सारी चीज़ें हैं ये सब नॉन वेजिटेरियन वाली भी दिखाएंगे, तो हमें वो नहीं चाहिए। And one of the biggest in the world. Yang, as I told you before, it was established in 2004, but we have already received more than 200 awards and over 70% of awards. Here you can see some of the top awards which we are proud of, and they prove that we produce. Look at our clay pots, and here we made wine with Georgian traditional method. Do you know that Georgia is the first producer of wine? No, I don't know. So 8,000 years ago we started winemaking, and we still continue this unique tradition. By the way, this method, and every winemaking method, has been patented in other countries. This is Sartre. It is made with bark of the cherry tree, and it is used for cleaning. Okay. And this one, take water out after cleaning, just like this. All right. For the Georgian traditional bread. Okay. This is an instrument for cha-cha distilling. Cha-cha is like vodka, but it's not vodka, it's different. It's like Italian grappa. Because Italian what? Grappa. Do you know what is this? No, I don't know. I just want to pronounce it correctly. Yeah. So, you know, it's different. As I told you before, it's not vodka, because vodka can be made out of different things, right? For example, potatoes, rice, plum, and many other food. But cha-cha is made. Shall I drink in one go? Yeah, it's up to you. No, I'm just asking. Georgian people, we drink like this in one shot. One shot. Gotcha, huh? Bring the walnuts into the jelly. This is what? Grape juice and wheat flour. We are not adding any sugar and any flavor because grape has no flavor. Pull it out. That's it. Perfect. This is handy, Dr. Sarah. What was it? No. After cold, this is अच्छा, तो वो जो लटके हुए होते हैं वो यही होते हैं। ये फेमस है यहाँ। जितने में खाना चाहिए। हाँ, तो अभी ले चलेंगे ना ये। I was thinking because I have seen this everywhere now in shops. I was thinking that this is non-vegetarian, so I have not tried this. Yes. Vegetarian, because walnuts and then chocolate. No, grape. Grape juice. Atta ek baar fir se lo. Like this. Now let's take the pieces out and roll it.
rolling from the middle and ends with the thinner than the middle. Mm-hmm. It's enough. So this is salty water. Okay. It gets more sticky. It helps those to stick to the wall of the oven. Have to go from the other side. Uh-oh. Is this it from the wet side? It should be hard. Excuse me. So if you want to bake, so just come closer. No. Okay, chewable. It needs about 10 minutes. Not bad for the first time. That is funny. This is what I made. Yes. This is mine. Thank you. So, shall I start? Yeah. Guys, ये हमको पता नहीं कहाँ ले जाना चाहते हैं। He is driving. Okay. Yes. Very small. Start. Yes. श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। Break out, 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 break out. Okay. No need break. He is teaching him. Somebody is coming. No one is there. One person is there. No touch break, only gas. Okay. Not too. Okay. Driving in car in Georgia. My God. Okay, break. He wants to. Oh. चला ली रे भाई चला ली लड़के ने मेरे को तो टेंशन हो रही थी. Good, good. Driving in India. Good boy, good boy. So guys, अभी we are in Signagi. हम लोग Signagi पहुंच चुके हैं और ये जो आप पीछे देख रहे हो ये बहुत बड़ा यहाँ का म्यूजियम टाइप का ही आप बोल सकते हो. एंड Signagi को क्या कहा जाता है, सिटी ऑफ लव भी कहा जाता है, बिकॉज यहाँ के लोग बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं एंड यहाँ की वाइब बहुत ज़्यादा अच्छी होती है. यहाँ पर आप कोई कभी हेल्प के लिए कोई मना नहीं करता और पता नहीं क्यों कहते हैं सिटी ऑफ लव, आई डोंट नो, बट कहा जाता है सिटी ऑफ लव. मे बी बिकॉज ऑफ द नेचर ब्यूटी की वजह से भी हो सकता है, बोलते होंगे पता नहीं, बट मुझे बहुत ठंडा लग रहा है. मैंने भी ग्लव्स उतारा वीडियो शूट करने के लिए लेकिन बहुत ठंडा है भाई, -2-3 degrees हो रहा है लेकिन बहुत ठंड है. मैं आपको अंदर से दिखाती हूँ कैसा है. मेरा इम्यूनिटी बहुत ज़्यादा वीक है जिसकी वजह से मुझे इतनी धूप इतना ठंडा लग रहा है, क्योंकि जिसकी इम्यून सिस्टम वीक होता है ना उसको था ठंडा भी बहुत ज़्यादा लगता है और गर्मी भी बहुत ज़्यादा लगती है. ये आड़ू का पेड़ है. आड़ू यहाँ पे आड़ू इतने बड़े बड़े होते हैं. यहाँ पे गिरे हुए कुछ आड़ू नीचे होते हैं, मैं दिखाती हूँ आपको. काफ़ी ज़्यादा अभी तो बहुत सारे बादल है इसकी वजह से कुछ दिख नहीं रहा है. That's our car. इस पे हम लोग 2 दिन से घूम रहे हैं. He is my husband. I can't change him. No, he can't has. Guys, आप ये देख सकते हो कि यहाँ पे ये वाले जो हैं ये grapes हैं. Actually अभी grapes का सीजन है नहीं इसलिए कहीं पर भी मिल नहीं रहे हमको ग्रेप्स के पेड़. अदरवाइज सितंबर और अक्टूबर के मंथ में बहुत सारे ग्रेप्स का पेड़ मिलता है आपको, और क्योंकि उसी टाइम पे ग्रेप्स की मैन्युफैक्चरिंग होती है, मतलब यहाँ पे एक तरीके से वाइन्स वगैरह तभी प्रोड्यूस होती हैं. सो भी हमें एक दिख गया. गुड मॉर्निंग गाइस. सो भी आप देखो यार इतना ज़्यादा फॉग है.
ओह माय गॉड। और अभी बज रहे हैं सुबह के 8:30, और आज डेफिनेटली स्नोफॉल हो रहा है। अभी वी आर गोइंग टू हैव आवर ब्रेकफास्ट। ये है हमारा OOTD आउटफिट ऑफ द डे, अंग्रेजों के चोचले हैं। अभी हम लोग जा रहे हैं इंग्लिश ब्रेकफास्ट करने के लिए, और आज बहुत ज्यादा बहुत ठंड है, और आज डेफिनेटली स्नोफॉल हो रही बाकू रानी में, है ना। हमने फोरकास्ट पर चेक किया था माइक। So, आज हम लोग निकले हैं पथ यात्रा पे। Oh my God, so guys, हम लोग अभी उसके अंदर गए थे केबल कार के अंदर, लेकिन वो 10 बजे से स्टार्ट होता है ना, तो उन्होंने हमें बाहर निकाल दिया। उन्होंने हमें वेट करने के लिए भी नहीं, मतलब हम वहाँ बैठने गए थे क्योंकि बहुत ठंडा हो रहा है बाहर, उन्होंने बैठने दिया। तो हम घूम घूम के हम लोग आ चुके हैं पीस ऑफ ब्रिज वाले में। हमने इसका नाइट व्यू तो देख ही रखा है, अभी मैं आपको दिखाती हूँ इसका डे व्यू कैसा होता है। हमारे सामने ही चलो। सो अभी हम लोग यहाँ पे केबल कार का पैसा सबमिट कर रहे हैं। एंड आई गेस इट्स 2 लारी। राइट, वन कार्ड टू कार्ड, वन कार्ड फॉर टू, वन कार्ड फॉर टू, 16 लारी ना, 12 लारी फॉर दिस केबल कार। सो आपको ना इस केबल कार से पूरा सुंदर व्यू दिखने वाला है यहाँ से तिबलिसी का पूरा। मेरे को तो दिख ही रहा है क्योंकि मैं इधर बैठी हुई हूँ। यू कैन सी एन एंटायर व्यू फ्रॉम हियर। वाओ, दैट्स अ ब्यूटीफुल। Another cable car is coming from there. Cable car से ऊपर आ चुके, और ये देखो आप, मौसम ने सब खराब कर दिया यार। इतना इतना ज्यादा फॉग है। वो जो आपको दिख रहा है दैट इज पीस ऑफ ब्रिज, बहुत ज्यादा फॉग है। हम जा रहे हैं वो मदर ऑफ जॉर्जिया का स्टैचू है। इसमें 1.5 घंटा लग जाएगा। ये पास तक ऊपर पहुंचने का कुछ साधन होगा, बट कुछ नहीं है। हम बस एक चेयर है, यहाँ बैठेंगे, हम फोटोज ही नहीं क्लिक कर सकते यहाँ पे। और नीचे पूरा ये तिबलिसी, कुछ है ही नहीं। यहाँ फोटो कैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे, पोपट हो गया। Now we are heading towards to Narikula Fortis and Botanical Garden. यार ठंड में किसका लेते हैं। This is National Botanical Garden of Georgia. अच्छा, यहाँ से तुम जा सकते हो नीचे को, आपको यहाँ से नीचे। So guys, we are going back to pavilion after a successful. So guys, अभी मैं इस तरीके से दिख रही हूँ आपको। हम लोग अभी रूम पे गए थे, और हम लोग ऐसे कपड़े वपड़े सब पहन कर आ गए क्योंकि बहुत बहुत ज्यादा ठंडा है। और जैसा कि मैंने आपसे बताया था कि हम लोग जाने वाले हैं ड्राई ब्रिज फ्लिया मार्केट, तो वहां जाते हैं और कुछ शॉपिंग करते हैं। तो मैं अभी गलत जाने वाली थी। ओ माय गॉड, चलो मैं आपको दिखाती हूँ कि यहाँ की मार्केट कैसी होती है, और अगर आप आ रहे हैं तो आप अपने लिए क्या परचेज कर सकते हैं। लेट्स गो। और देखो यार, धूप ना थोड़ी निकल रही है, लेकिन इतना ज्यादा फॉग है कि इस धूप का कोई मतलब नहीं है। लेकिन वाला जो वो नहीं था, वो कौन सा क्या अम्यूजमेंट पार्क, वो तो दिख ही नहीं रहा है फॉग के कारण। दिख ही नहीं रहा है, कुछ भी नहीं दिख रहा है, कुछ विजिबल ही नहीं हो रहा है। इतनी ज्यादा ठंड भी आज बहुत ज्यादा है, और आज फॉग भी बहुत ज्यादा है। अरे उन्हों की क्या है ये, मुझे खुद नहीं पता क्या है ये, कुछ तो है ये बड़े बड़े शंख जैसे, चाकू तलवार। अभी मार्केट पूरी खुली नहीं है, मार्केट अभी ओपन हो रही है। ये आप देखो, मेरा मन है कि मैं ऐसे वाली कैप ले जाऊंगी, क्योंकि यहाँ पे मैंने ऐसे वाली कैप्स देखी हैं, बहुत ज्यादा दिखती हैं।
ये है मेन मार्केट, यहाँ से इसकी एंट्री होती है। चांदी की चम्मच नहीं, लाइटर है, लाइटर। चल चल, लाइटर वाला काम नहीं है हम लोग को। लाइटर में क्या करें, क्या करूँ। क्रॉकरी का सेट बहुत प्यारा लग रहा है, लेकिन यार ये मैं क्या ही ले जाऊंगी, क्रॉकरी का सेट ना। ऐसी कैप लेने का एक बहुत मन है। गरम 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 गरम। सो गाइस, हम लोग खाना भी खा के आ चुके हैं। हम लोग को एक बहुत ही नियर बाय इंडियन रेस्टोरेंट मिल गया था, वहाँ पे हमने खाना वाना सब खा लिया। अभी हम अपने होटल में वेट कर रहे हैं, जो हमारे भैया हैं ड्राइवर भैया, वो आते ही होंगे, फिर हमें एयरपोर्ट पे ड्रॉप कर देंगे। अभी ना मैं एक एक्चुअली बहुत ही यहाँ की चुड़खला कोई यहाँ की डिश है, इंडियन मतलब सॉरी स्वीट डिश है, और बहुत यहाँ की फेमस है, मैं आपको वो दिखाती हूँ। सो ये देखो, ये इस तरीके की होती है। तो अगर आपने मेरी वाइनरी वाली वीडियो देखी होगी ना, तो मैंने वहाँ पे ये चीज़ खुद से बनाई भी थी। सो ये अखरोट वॉलनट्स होते हैं, वॉलनट्स के ऊपर ये जो ग्रेप्स होते हैं उसका कुछ जूस वगैरह होता है, जिसमें इसको डिप किया जाता है, उसको 2 वीक्स के लिए स्टोर किया जाता है, उसके बाद ये इस तरीके से बन जाती है। ठीक है, ये बहुत बड़ी लड़ी जैसी होती है, आपको देखने में लगेगा कि कुछ नॉन वेजिटेरियन डिश है, बट ये इट्स प्योर वेजिटेरियन, और ये बिल्कुल ड्राई फ्रूट से मिलके बनी है। शनाइल की क्रीम मिल रही है, कोई बात नहीं, मिली तो रही है, हमने कौन सा खरीद लेनी है। मेकअप, मेकअप तो मुझे वैसे ही पसंद नहीं है, बट आई वुड लाइक टू हैव यूरोपियन।